हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों जब आप लोग यहां पे इंस्टाग्राम के एप्लीकेशंस में कोई भी रील्स वगैरह का जो साउंड रहता है ना उसमें प्रॉब्लम आता है। आपको जब आप लोग इंस्टाग्राम में कोई रील्स वगैरह देखते हैं तो साउंड यहां पे नहीं आता है, तो इस कंडीशन में आप लोग यहां पे इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको इसको ठीक करना है। तो यहाँ पे आपको इसको ठीक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको कंडीशन बता देता हूँ कि ये प्रॉब्लम आपको क्यों दिखाई देता है। तो यहाँ पे बेसिकली होता क्या है कि जब आप लोग रील बनाते हैं या तो फिर किसी ने रील्स बनाया होता है तो उस टाइम पे क्या होता है ना, वो जो सॉन्ग रहता है वो इंस्टाग्राम पर ना जो है अवेलेबल रहता है। तो उस सॉन्ग को ऐड करके एडिट करके आप लोग यहाँ पे रील्स बना के इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर देते हैं। अब दोस्तों बहुत दिन बाद जब आप लोग उस रील्स को जो है ओपन करते हैं तो उसमें सॉन्ग मतलब कि जो सॉन्ग रहता है वो यहाँ पे प्ले नहीं होता है, यानी कि प्ले होता है बट आवाज नहीं आता है। तो उस टाइम पे क्या हो गया रहता है दोस्तों, जो इंस्टाग्राम है ना उसमें ना वो जो सॉन्ग है वो बैन कर दिया रहता है, यानी कि कई कई कंट्रीज में बैन हो जाता है। तो वहाँ पे जो है वो सॉन्ग जो है प्ले नहीं होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली इंस्टाग्राम के अगर रूल्स कंडीशन को अगर फॉलो नहीं करते हैं या तो फिर कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह रहता है इंस्टाग्राम पर, तो इंस्टाग्राम क्या करता है कि उस सॉन्ग को बैन कर देता है। तो फिर आपको जो है प्रॉब्लम आता है। आप लोग यहाँ पे उस रील्स को जो है ओपन करते हैं तो वो जो सॉन्ग रहता है वो यहाँ पे नहीं चलता है, ठीक है। तो ये बेसिकली इसका कंडीशन होता है। इसको सॉल्व नहीं किया जा सकता दोस्तों, क्योंकि ये खुद इंस्टाग्राम ने यहाँ पे बैन किया है, तो इसका कोई रीजन नहीं है। ओके, बट अगर इंस्टाग्राम उसको दोबारा से अपने एप्लीकेशंस में अवेलेबल करा देते हैं तो आप लोग उस सॉन्ग को जो है प्ले कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।